अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ आप ठीक होगे और अपनी लाइफ में भी। हाँ, हम ऊपर आ चुके हैं तूफानी बारिश में। चलो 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 ऊपर चलते हैं अब हम। हाँ जी, ये लोग हाल चाल लेने आ चुके हैं। कैसी ने चलो जी मुर्गिया, क्या हाल है? ठीक हो? ठीक ठाक हो? मजे में हो? हाँ, कबूतर तो नहीं मिल रहा। कबूतर हो गया घूम गया, बाय बाय। फीमेल रह गई अब।